फ्रेंड्स, तो इन माई ब्लॉग इस डीजे मेरे रैप पर आज मैं दिखाऊंगा चिकन कैसे बनाते हैं। ओके, तो लेट्स गेट स्टार्टेड। डीजे मेरे रैप पर सिंगिंग के साथ आज मैं दिखाऊंगा मीट मसाला कैसे पकाता है। देखिए, मीट मसाला पका रहा हूँ। एट फर्स्ट चिकन को उबलाओ और उसके ऊपर हल्दी, जीरा, मिर्ची और अदरक मिलाओ और उसको उबालने शुरू करो। तो थोड़ा प्याज, आलू, kita असलं जिरा गुरा। अच्छा, मोचे गुरा, मिर्ची पाउडर, आपका लाइटिंग ভালো তো তো ভালো রকম সুন্দর তুলনে ভিডিও चेक दिया हमने। अब इसको 2 मिनट तक उबालने दो। आपका चिकन तंदूरी पूरा मिक्स हो जाएगा। देखो धीरे धीरे खुशबू आ रहा है चिकन का। वाह, क्या खुशबू आ रहा है। लवण, अब धीरे धीरे चिकन होने जा रहा है। देखो कलर भी मिक्सिंग हो रहा है। अभी बाकी रहा रेड पाउडर का, आई मीन मिर्ची पाउडर नहीं मिल रहा है। थोड़ी देर में मिल जाएगा। थोड़ी रुकिए। तो अब हमने पानी डाल दिया और चिकन पूरा हो गया। देखिए, आगे की करने से मरीचुरा और शेष मीट मसला को तो मीट मसला रही शेष नहीं दीपक में मांस राন্না শিখেছে ভালো তো वीडियो बनाएगा वीडियो। दीदी माँ दीदी माँ किसको ये रहा मेन चीज मीट मसाला। थोड़ी देर बाद डालूंगा। गैस सिलेंडर पूरा फुल पावर में है और अभी ज़्यादा हीट होने जा रहा है। अभी लास्ट पार्ट है मीट मसाला मिक्स करने के लिए। तो मैं मीट मसाला मिक्स कर रहा हूँ। हाँ, पूरा मिक्स हो गया और अभी इसको ऐसे उबालते हैं। देखो मेरा चिकन पकाना पूरा फुल फिनिश्ड हो गया। अब इसको थोड़ा उबालते हैं और इसके बाद खाएंगे। तो ख़त्म हो गया इसमें और चिकन पकाना हो गया। थैंक यू फ्रेंड्स।
वीडियो इतना तक रहा, नेक्स्ट वीडियो कुछ खास लेकर आएंगे। और जाते जाते मेरे चैनल पर सब्सक्राइब जरूर करके जाना और साथ में बेल आइकन है ना, उसको भी प्रेस करके जाना, क्योंकि मेरे लेटेस्ट वीडियो आपके नोटिफिकेशन बार में आ सके। तो थैंक यू, यो दिस इज रैपर।